इन जानवरों की उबासी बहुत ही खतरनाक है। सबसे पहले पेलिकन जब अपना मुंह उबासी के लिए खोलता है तो ऐसा लगता है कि यह एक इंसान को ही निगल जाएगा। नेक्स्ट है गोरिल्ला, जो कि उबासी लेते वक्त बहुत ही खतरनाक लगते हैं, मानो कि यह किसी को कच्चा चबा जाएंगे। नेक्स्ट है हैमस्टर यानी कि खरगोश, जो कि पहले मुझे बहुत ही क्यूट लगते थे, लेकिन सिर्फ पहले। जब से मैंने इन्हें उबासी लेते देखा है तब से यह मुझे क्यूट कम मॉन्स्टर ज्यादा लगते हैं। नेक्स्ट है टर करने वाले फ्रॉग। इनकी उबासी लगातार मुझे बहुत ही खतरनाक होगी, लेकिन यह तो बहुत ही क्यूट तरीके से उबासी लेते हैं। नेक्स्ट है स्नैक, जो कि दिखने में भी खतरनाक होते हैं और डसने में भी बहुत ही ज्यादा जहरीले होते हैं, और यह उबासी लेते वक्त तो और भी ज्यादा खतरनाक दिखने लगते हैं।